क्या आपने कभी सोचा है कि जब अपने अर्थ पर पानी था ही नहीं तो पहली बारिश कैसे हुई? दरअसल आज से 450 करोड़ साल पहले जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ तब अर्थ का सरफेस बहुत गर्म था और उस वक्त एस्ट्रॉइड्स और कॉमेट्स अर्थ पर लगातार बमबारी कर रहे थे, जिसमें से कुछ में पानी था जो कि अर्थ पर आ गया और फिर अर्थ पर बड़े बड़े वोल्केनोज फटने की वजह से मिनरल में ट्रैप पानी भी भाप बन रहा था। अब क्योंकि जमीन उस वक्त बहुत गर्म थी इसीलिए पानी इवेपोरेट होकर एटमॉस्फेयर में जमा होने लगा। फिर सालों बाद जब धरती ठंडी हुई तो वाटर वेपर्स कंडेंस होकर बादलों में बदल गए और बरसने लगे और इस तरह अर्थ की पहली बारिश हुई जो कि लाखों सालों तक होती रही।